أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المقي المدني والصاحب الحامي وقاطب الدر المقارب السكينة المدفون بأرض مدينة أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان اردتم عيش السعداء موت الشهداء ذل يوم الحرور نجاة يوم الحسرة فادرس القرآن فإنه كلام الرحمن وحرز من الشيطان ورجحان في النظام درود پڑھے مغاز بلند رحاب صاحب ارشاد مصوم ہے پر بلند آواز سے اس لیے درود پڑھو تاکہ تمہارے دلوں سے نجاست جاتی رہے طہارت آتی رہے ارشاد رسول خدا ہے کہ جو شخص مجھ پر میری ذریت پر بلند آواز سے درود پڑھتا ہے اور جن لبوں سے وہ درود گزرتا ہے وہ لب میری بوسگاہ بن جاتا ہے اس لیے مل کر کے بلند آواز سے درود پڑھیں آپ سے دعا ہے کہ پروردگار آپ تمام برادران ایمانی کی حاجتوں کو قبول فرمائیں اور جو تمنائیں ہیں جو مرادیں ہیں بارگاہ رب الحسین میں منظور اور مقبول ہوں مرحومہ مغفورہ جن کے سال ثواب کے لیے ہم سب جمع ہیں زوج محترمہ ہماری برادری بزرگوار مرزا ضمیر الحسن صاحب ان کی زوج مرحومہ کے سال ثواب کے لیے ہم سب جمع ہیں دعا ہے کہ پروردگار ان کے درجات کو بلند فرمائیں اعلیٰ علیین میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے کربٹ کربٹ جوار سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا میں بلند سے بلند مقام عطا فرمائے ان کی منازل آخرت منازل برزخ آسان فرمائے دعا ہے کہ پروردگار ان کی قبر کو ولایت امیر المومنین کے نور سے منور فرمائے شفاعت اہل بیت رسول نصیب فرمائے ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ مجلس پر نور ہو جائے آپ کی وجہ محترم خدمت میں کوئی زیادہ دیر زحمت نہیں دینا ہے انتہائی اختصار کے ساتھ ختمی مرتبت احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے پیغمبر اسلام متوجہ کرنا چاہتے ہیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے ہم طلبگار ہیں ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمیں مل جائے اس حدیث کے اندر کچھ چار چیزیں ایسی ہیں جن کا تذکرہ کیا ہے پیغمبر اسلام اور وہ چیزیں ایسی ہیں جو آپ چاہتے ہیں تو گویا پیغمبر اسلام متوجہ کر رہے ہیں کہ اگر آپ یہ چیزیں چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کرنا کیا پڑے گا توجہ ہے اس کے لیے آپ کو کچھ کرنا پڑے گا اگر آپ چاہتے ہیں
उनमें पहली चीज है इन अरतुम ऐशस सुदा, अगर आप खुशबख्त जिंदगी चाहते हैं। क्या चाहते हैं? खुशबख्त जिंदगी, सआदतमंद जिंदगी, बेहतरीन जिंदगी, कामिल तरीन जिंदगी, एक ऐसी जिंदगी कि जिसमें किसी किस्म का नशिबो फराज ना हो, जिल्लत ना हो, पस्ती ना हो, जहालत ना हो, तबाही और बर्बादियां ना हो। एक ऐसी जिंदगी मैं गुजारूं कि जिस माहौल में मैं जिस मुआशरे में रहूं वो माहौल और वो मुआशरा जन्नत बन जाए, मैं जिस घर में रहूं वो घर जन्नत बन जाए। एक ऐसी जिंदगी, बाकमाल जिंदगी, बाशर्फ जिंदगी, गोया के वो जिंदगी खुशबख्त होती है, वो घर खुशबख्त होता है कि जहां कम अज कम घर के अंदर कोई नमाज कजा ना होती हो, पढ़ने वाला नमाज पढ़े वो घर जन्नत बन सकता है। वो घर जन्नत होता है कि जिस घर के बच्चे अपने वालिदैन की ताजीम में खड़े होते हो, एहतराम करते हो। एक ऐसा माहौल, एक ऐसा मुआशरा आप अपने घर के अंदर तरतीब दें तो आप उस जिंदगी को खुशबख्त बना सकते हैं। बाकमाल जिंदगी, बेहतरीन और कामिल तरीन जिंदगी, सआदतमंद जिंदगी आप अपने घर से शुरू करें कि मैं इस घर को किस तरह जन्नत बना सकता हूं। कि वो घर जन्नत ही है कि जहां इस्लामी अकदार को नाफिज किया जाता है, इस्लाम की इज्जत और हुर्मत का निफाज किया जाता है, जहां अल्लाह की इताअत, रसूलुल्लाह की इताअत उस घर के अंदर हो, वो घर जन्नत बन जाता है। गोया कि अगर मैं माहौल और मुआशरे की बात करूं तो जाहिर है एक ऐसा माहौल, एक ऐसा मुआशरा, जिस मुआशरे में अल्लाह का नबी आया वो तो इंतहाई घटिया तरीन मुआशरा था, वो तो इंतहाई गिरा हुआ मुआशरा था, वो तो इस कदर जलील तरीन मुआशरा था कि वो अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर देता था। उसके घटियापन, उसकी जहालत, उसकी तबाही, उसकी बर्बादी, उस माशरे की गिरावट इतनी गिरी हुई थी कि वो अपनी बेटियों को जिंदा दफन करते थे। अल्लाह का नबी उसी माशरे में है जो चीर फाड़ देते थे, एक दूसरे के हुकूक को सल्ब करते थे, तबाही और बर्बादी, पूरा एक निजाम तश्कील दिया हुआ था, वो एक दूसरों के हुकूक सल्ब करते थे। गोया कि उस माशरे में जब अल्लाह का नबी आया तो परवरदिगार से कहा, खुदाया तूने मुझे कौन से माशरे में भेज दिया, ये तो बड़ा ही घटिया कमीना तरीन इतना गिरा हुआ माशरा, ये तो अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर देता, इनके घर में बेटी का पैदा होना ऐब तसव्वुर किया जाता है, इनकी नाक कट जाती है, मेरे घर में बेटी क्यों पैदा हो गई। फिर उसका हल क्या है? जिंदा दरगोर करे और नाक ऊंचा करने के लिए वो माशरे के अंदर चले, फख्र के साथ चले कि मैं अपनी बेटी को जिंदा दफन करके आया। इतना गिरा हुआ माशरा, खुदाया तूने मुझे कैसे माशरे में भेजा है, ये तो इंतहाई गिरा हुआ माशरा। तो परवरदिगार ने कहा, मेरे हबीब परेशान क्यों होते हो, घबराते क्यों? ये जितना गिरा हुआ माशरा है मैंने उतना ही बुलंद से बुलंद नबी भेजा है। मैंने इज्जतों वाला, रिफतों वाला, बुलंदियों वाला, बाकमाल मुरक्का अखलाक नबी बना करके मेरे हबीब परेशान नहीं होना है, घबराना नहीं, तुझे मैंने भेजा ही इसी मुआशरे के लिए, ये जितना गिरा हुआ उतना ही बुलंद से बुलंद नबी, इज्जतों वाला, रिफतों वाला, बुलंदियों वाला, बाकमाल रसूल बना करके तुझे भेजा। मेरे हबीब तुम इसी मुआशरे में रहो और इसी मुआशरे में रहकर अपनी बेटी की ताजीम में खड़ा होकर इनको बता कि बेटियों की ताजीम में खड़ा हुआ जाता है, इनको जिंदा दफन किया जाएगा। गोया के उसी मुआशरे में अल्लाह का नबी अपनी बेटी की ताजीम में खड़ा होता। जनाब खदीजतुल कुबरा
कि आने पर अक्सर नबी खुदा खड़े होते। एक दिन अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आप मेरे सरताज हैं, आप औलुल अज़्म पैगंबर हैं, नबियों के सरदार हैं, ऐसा क्या होता है कि मैं आती हूँ और आप खड़े हो जाते। कहा, खदीजा, मैं तेरे एहतराम में खड़ा नहीं होता हूँ, तेरे बदन में जो बच्ची है मैं उसके एहतराम में खड़ा होता हूँ, तेरे बदन में जो बच्ची है मैं उसके एहतराम में खड़ा हूँ। गोया कि उसी मुआशरे में अल्लाह का नबी अपनी बेटी के एहतराम में खड़ा होता है। इज्जत, सरबुलंदी, शर्फ, मकाम उस माशरे में बेटी का अल्लाह के नबी ने बताया। फिर जिस माशरे में अल्लाह का नबी आया, वो वहशी, वो दरिंदे, वो चीर फाड़ देने वाले, गोया कि उस माशरे में अल्लाह के नबी ने आते ही ना तो किसी को शिया बनाया, ना ही किसी को सुन्नी बनाया, ना किसी को देवबंदी बनाया, ना किसी को अहले हदीस बनाया। वैसे भी अल्लाह के नबी ने किसी को शिया, सुन्नी, देवबंदी, अहले हदीस बनाया ही, ये तो हम बना रहे हैं, पैगंबर इस्लाम ने कम अज कम नहीं बनाया। हाँ, 40 साल तक अल्लाह के नबी क्या बनाता रहा? इंसान बनाता रहा। ये पहले इंसान तो बने, ये तो वहशी हैं, ये तो दरिंदे हैं, ये तो चीर फाड़ देते हैं, ये तो एक दूसरे के हकूक को सल्ब करते हैं। गोया के बहुत जरूरी है कि पहले ये इंसान बने। जरूरी नहीं है कि खूबसूरत इंसान हो, शक्ल सूरत में एक बशक्ल तशक्कुल इंसानी हो, जरूरी नहीं है कि वो इंसान भी हो। शक्ल सूरत में इंसान है, लेकिन आया वाकया ही ये इंसान है। इंसानियत शर्फ है जो इंसानी शर्फ के अंदर पाया जाता है, इंसानी कमाल के अंदर, उसके जौहर के अंदर पाया जाता है। लिहाजा किसी की शक्ल सूरत को देखकर अंदाजा लगाना कि ये इंसान है, ये मुमकिन नहीं है। गोया के 40 साल तक अल्लाह का नबी क्या बनाता रहा? इंसान बनाता। ये कम अज कम इंसान तो बन जाए। मेरे ख्याल में इसको बंद कर दे तो ज्यादा बेहतर है, मेरी आवाज तो वैसे पहुंच जाएगी। दुरूद भेजिए आले बैत मुहम्मद। चालीस साल तक अल्लाह का नबी मुसलमान भी नहीं बना रहा। 63 बरस है जिंदगी पैगंबर की, 40 साल तो पैगंबर इंसान बनाने में लगा रहे हैं और 23 साल पैगंबर इस्लाम बताने में लगा रहे हैं। तो बताइए, सबसे ज्यादा शद किस चीज की जरूरत थी? इंसान बनने की जरूरत थी। पैगंबर जानते हैं कि ये पहले इंसान तो बने, इंसान बनेंगे तो फिर मुसलमान बनना इनके लिए मुश्किल नहीं होगा, और जब मुसलमान बन जाएंगे तो फिर इनका सलमान बनना भी मुश्किल नहीं होगा, फिर सलमान भी बन जाएंगे। पहले इंसान बने, फिर मुसलमान बनना आसान हो जाएगा, और जब मुसलमान बन जाए तो फिर सलमान बनना इनके लिए आसान हो जाएगा, मुश्किल नहीं है। गोया के 40 साल तक अल्लाह का नबी जिस चीज पर काम करता रहा वो अखलाक है। अखलाक, अखलाक, अखलाक पर काम किया, इस कदर अखलाक फैलाया कि दुश्मन भी ये कहने पर मजबूर हो गए कि ये सादिक और अमीन है। लोग अपनी अमानतें इसके पास रखने आते हैं। इस कदर अखलाक, मुरक्का अखलाक पेश किया उस मुआशरे के अंदर के बहुत जरूरी है आप अखलाक के जरिए से पहचाने जाएं। पहले इंसान बने, इंसानियत शर्फ है, इंसानियत कमाल है, इंसानी जौहर। मैं अक्सर कहता हूं, कभी कभी आप अपना टेस्ट कीजिए कि मेरे अंदर इंसानियत है भी सही या नहीं। इंसानियत अंदर हो, ये एक टेस्ट होना बहुत जरूरी है, वरना तो सभी माशाल्लाह इंसान हैं और हर एक बाकमाल अपने अखलाक, अपने किरदार, अफकार में बहुत आला और अरफा हैं। लेकिन टेस्ट कीजिए कि इंसान हैं भी या नहीं है। तो मौलाना कैसे टेस्ट करें अपना? कोई लेबॉरेटरी, किसी लेबॉरेटरी में जाने की ज़रूरत है जहां चेक करवा सकें कि मैं इंसान भी हूं या नहीं हूं? तो कोई ज़रूरी नहीं है, इंसानियत चेक हो जाती है, मुझे खबर भी नहीं होती। इंसानियत का टेस्ट होता है जब आपको पता चल जाए कि मेरे मोहल्ले में दो यतीम बच्चे रात को भूखे सो जाते हैं,
मेरी गली में मेरे मोहल्ले में दो यतीम बच्चे रात को भूखे सो जाते हैं, मेरे घर के कुत्ते भी खाना खा के सोते हैं और मेरे मोहल्ले के दो यतीम बच्चे रात को भूखे सो जाते हैं। मुझे खबर हुई, मुझे पता चला कि ये दो यतीम बच्चे रात को भूखे सोते हैं। मैं मुस्तरब नहीं हुआ, मैं बेकरार नहीं हुआ, मैं बेचैन नहीं हुआ, मैं उन यतीम बच्चों के लिए तगो दो नहीं कर सका, जद्दोजहद नहीं कर सका। तो फिर जरूरी है कि तुम अपने आप अपना महासिबा करो कि मैं इंसान हूं या नहीं हूं, पता चल जाएगा। इमाम इंसानियत जब जर्ब लगी तो कूफे के यतीम बच्चे दूध का जाम लेकर के खड़े हुए थे। क्या है कि ये वो आज शहीद हो रहा है जो हर रोज हमारे घर में खाना लाता था। जब हमें दूध की जरूरत होती थी तो ये दूध लेकर आता था। उस दिन यतीमों को पता चला हमारे घर में राशन लेने वाला अबू तालिब का बेटा हैदर करार था। वरना अमूमी तौर पर यह भी हमारे माशरे में बहुत एक अहम बीमारी पाई जाती है, जब तक के दो चार फोटो सेशन ना हो जाएं और जब तक पूरे मुल्क को खबर ना हो जाए ये घर राशन लाए थे और घर खाना वाना दे गए, सुकून नहीं आता, चैन नहीं आता। ऐसा नहीं है, इंसानी कमाल, इंसानी शर्फ, इंसानी जौहर जो खुशबख्त ज़िंदगी का मेयार है उसके ऊपर आना है कि किस तरह मैं अपनी ज़िंदगी को खुशबख्त बना सकता हूँ, बाकमाल बना सकता हूँ, बाशर्फ बना सकता हूँ, एक इज्जतमंद आबरूमंद मुआशरा मैं कैसे तश्कील दे सकता हूँ। ये मुझ पर जिम्मेदारी आयद होती है, बहुत है मैं मेरे घर के अंदर इंसानियत की जो अहम और पहली सीढ़ी वो मेरा रिस्क है जो मैं घर के अंदर लाता हूं। ये बुनियादी मसला है। मैं जब खाना खाऊं तो मुझे पता होना चाहिए कि मैं कैसा खा रहा हूं, किस तरह का खा रहा हूं। इस खाने ने ही सब कमाल करना है, जो भी करना है इसी ने करना। 30,000 का लश्कर इमाम के मद्दे मुकाबल खड़ा है, सब जानते हैं कि ये जहरा का बेटा है, सब जानते हैं कि ये हुसैन इब्ने अली है, सब जानते हैं कि ये फरजंद रसूल खुदा है, सब जानते हैं ये वो है जो दाहने रिसालत को चूस चूस कर परवान चढ़ा, जुल्फ रिसालत से खेलता रहा है। कोई ये कैसा नहीं जो ये नहीं जानता, सब जानते हैं, सबको पता है ये फरजंद हुसैन इब्ने अली। लेकिन ये 30,000 का लश्कर इमाम के मद्द मुकाबल इसलिए खड़ा है कि इमाम ने इनकी निशानदेही फरमाई, इस अंदाज में फरमाई कि ये जो 30,000 का लश्कर जो आज इमाम हक के मुकाबले पर खड़ा है ये वो हैं कि जिनके शिकमों में हराम गिजा ने जन्म लिया, इनके शिकमों में हराम रिज्क परवान चढ़ता रहा और आज ये शनाख्त नहीं कर पा रहे कि ये फरजंद रसूल खुदा है। यानी ये रिज्क अजीब अजीब काम करता है, ये मेरे अंदर से शनाख्त छीन लेता है, हक की शनाख्त छीन लेता है, मजलूम की शनाख्त छीन लेता है, ये जालिम के जुल्म के मुकाबले पर बोलने की शनाख्त को छीन लेता है, ये मुझे ढेर कर देता है, इंसानी जौहर मेरे अंदर से छीन लेता है, मैं बेहिस हो जाता हूँ। मैं इस माशरे की बेहिसी जब हम देखते हैं तो उसमें एक अंसर यह है और ये बहुत अहम है, लिहाजा बाकमाल ज़िंदगी, खुशबख्त ज़िंदगी, सआदतमंद ज़िंदगी, एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें मैं अपने दुखों को बांट सकूँ, मोहब्बतों को फ़रोग़ दे सकूँ, एक ऐसा माहौल, एक ऐसा मुआशरा तश्कील पा सकूँ जो इस्लामी अकदार पर मबनी हो, इस्लामी अकदार पर मबनी। इस्लाम इतना मजलूम है बेचारा, इतना मजलूम हो गया ये बेचारा इस्लाम के अब ढूंढने से इसकी मस्जिद भी नहीं मिलती, ढूंढने से हमें मस्जिद भी इस्लाम की नज़र नहीं आती। जिस मस्जिद में घुसूं तो निकाल कर फेंक देते हैं, निकलो ये शिया मस्जिद है, अरे भाई निकलो ये सुन्नियों की मस्जिद है, निकलो अहले हदीस की मस्जिद है, निकलो ये जो अल्लाह की भी कोई मस्जिद है तो मुझे दिखाओ कि मैंने उसके हुजूर सजदा रीज होना है खुदा की बारगाह में, लेकिन मुझे अल्लाह की मस्जिद नज़र नहीं आती। हम कौन से माशरे में रह रहे हैं, कौन सा माशरा हमने तश्कील दे रखा है,
बहसियत मुस्लिम माशरा मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि मैं लोगों को पैगाम फिक्र दूँ ताकि मुआशरा तब्दील हो। इन आरतों में शस्सौदा खुशबख्त ज़िंदगी, सआदतमंद ज़िंदगी, बेहतरीन ज़िंदगी, कामिल तरीन ज़िंदगी अगर आप चाहते हैं, ये पैगंबर इस्लाम फरमा रहे हैं, मौलवी इक्तदार का फरमान नहीं है, ये रसूल खुदा फरमा रहे हैं। सआदतमंद ज़िंदगी अगर आप चाहते हैं, शहादत की मौत अगर आप चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मुझे मौत मिले तो क्या मिले? शहादत की मौत मिले। कौन है आप में से ऐसा जो ये नहीं चाहता कि मुझे शहादत की मौत मिले? हर एक की तमन्ना कि मुझे मौत मिले तो शहादत की मौत मिले। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, बुलंदतर सलावत। मेरी गुफ्तगू परेशान तो नहीं कर रही? हाँ, बाज़ दफ़ा ये भी मुश्किल हो जाती, हो सकता है ये गुफ्तगू परेशान कर रही हो और मैं पढ़े जाऊँ। मोड़ना भी आता है, मौलवियों के पास फ़न होता है। दुरूद भेजिए अहले बैत मोहम्मद। तो शहादत की मौत अगर आप चाहते हैं कि मुझे मौत मिले तो शहादत की मौत। सुर्ख मक्तल में जो उतरा है शख्स वो भी शहीद है, अपने मुल्क और कौम की मुदाफियत में जान देने वाला भी शहीद है। इस्लाम कहता है कि उसको गुस्ल कफन की भी ज़रूरत नहीं है, उसको उसी लिबास में दफन कर दो, उस सुर्ख मक्तल में जो गया है वो भी शहीद है। फर्जन जो रसूल खुदा की खातिर, इज़्ज़त नमूस इस्लाम की खातिर, इज़्ज़त सैयद शहदा की खातिर जान देता है, वो भी सुर्ख मक्तल का शहीद है, उसके लिए भी यही आकाम है। एक आम इंसान भी मरता है अपने घर के अंदर, तभी मौत मरता है, क्या आया उसे भी मनसब शहादत मिल सकता है? घर बैठे बैठे मौत आ गई, कत्ल नहीं हुआ, सुर्ख मक्तल में नहीं उतरा, किसी जहाद में हिस्सा नहीं लिया, फिर कोई ऐसी चीज़ है जो मुझे मनसब शहादत दे सकती है? क्या है ऐसी कोई चीज़ है जो घर बैठे तभी मौत को भी मनसब शहादत बना दे? तो उसके लिए भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। पैगंबर इस्लाम ने कहा मन मात अला हुब्बे आले मोहम्मद मात शहीदा, बस फकत तुम आले मोहम्मद की मोहब्बत रखो, खुदा तुझे मनसब शहादत अता करे। मोहम्मद आले मोहम्मद की मोहब्बत एक ऐसा जौहर है कि जो मुझे मनसब शहादत अता करता है, और वो मंजिल और वो मकाम ला महाला मिल जाता है। रखो आले मोहम्मद की मोहब्बत सीनों में, अगर आले मोहम्मद की मोहब्बत नहीं है तो ये ज़िंदगी भी मौत है, फजूल ज़िंदगी है, कोई ज़िंदगी नहीं है। इस ज़िंदगी का अचार डालना है जो आले मोहम्मद की मोहब्बत से खाली हो, उनका जौहर मोहब्बत और मवद्दत इश्क अगर मुझे नसीब ना हो तो क्या रह जाता? शहादत की मौत अगर आप चाहते हैं। तीसरा मरहला रोज़े माशिया लिवाए हम्द का साया चाहते हो। लिवाए हम्द एक परचम है, ये परचम इसका फरेरा इतना वसी होगा कि पूरा आलम माशर इस फरेरे के नीचे होगा, और ये परचम मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के हाथ में होगा, और इस परचम के साये में फ़कत वो आएगा जिसको अली पहचानेंगे कि ये मेरा है। अली की पहचान मकाम आहराफ एक ऐसी मंजिल है जहाँ पर अहले बैत अपने चाहने वालों की शनाख्त करेंगे, पहचानेंगे कि ये हमारा है, ये हमसे ताल्लुक़ रखता है, ये दुनिया में हमसे मोहब्बत करता था, इश्क करता था, ये एक मंजिल है। चौथी मंजिल, अगर आप रोज़े माशर नजात चाहते हैं, नजात चाहते हैं या नहीं चाहते हैं? कसीमुन्नार वल जन्ना कौन है? ये तो सब मुसलमात में से है। अलामा तारिक जमील जो आलम इस्लाम के अजीम मुफस्सिर हैं माशाल्लाह, उन्होंने भी इस टॉपिक पर गुफ्तगू की है कि कसीमुन्नार वल जन्ना तो अली इब्न अबी तालिब है, ये शर्फ तो ख़ानदान इतरत के पास है। इस घर के क्या कहने, जौजा सैयदतुन्निसाइल जन्ना, औरतों की जन्नत की सरदार होंगी, शहजादे जवानान जन्नत के सरदार होंगे, और खुद कसीम नारे वल जन्ना होंगे।
जिसको चाहेंगे जन्नत देंगे, जिसको चाहेंगे जहन्नम देंगे। ये अख्तियार मौला अली के पास होगा, अल्लाह देगा अली को अख्तियार रोज़े महशर। आप नजात चाहते हैं, ये चौथा मरला। चार मरहले तय किए पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, खुशबख्त ज़िंदगी अगर आप चाहते हैं, शहादत की मौत अगर आप चाहते हैं, रोज़े महशर लिवाए हम कसाया अगर आप चाहते हैं, रोज़े क़यामत नजात अगर आप चाहते हैं, तो एक काम करो, फद रसुल कुरान, तो कुरान का दर्स हासिल किया करो। एक काम, चार चीजें आपको मिल रही हैं एक काम के बदले में। एक काम कौन सा है? फद रसुल कुरान, तो कुरान का दर्स हासिल किया करो, कुरान को पढ़ा करो, कुरान को अपनी जीनत बनाओ, कुरान को अपनी जिंदगी में लेकर के आओ। कुरान को जब तक अपनी ज़िंदगी में नहीं लाओगे, तुम्हारी ज़िंदगी तबाह और बर्बाद है। ये कुरान है, कुरान जो आपको बताएगा कि आँख किधर ले जानी है किधर नहीं, कदम किधर ले जाना है किधर नहीं, तुमने कहाँ जाना है और कहाँ नहीं जाना। ये कुरान है जो मुझे रास्ता देगा। वैसे भी फ़कत ये नहीं कि सिर्फ कुरान तिलावत काफ़ी है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। कुरान कहता क्या है, कुरान मुतालिबा क्या करता है, कुरान डिमांड क्या करता है, मुझसे तकाजा क्या करता है। मर अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, रुब्बताल अल कुरान वल कुरान यलअनो। बहुत से कार्य कुरान ऐसे हैं, जब वो कुरान पढ़ते हैं तो कुरान उन पर लानत करता है। ये अजब नहीं है कि एक तो कुरान पढ़े और फिर कुरान की लानत भी वसूल करें? हाँ हाँ, उस शख्स पर कुरान लानत करता है, पढ़ता है समझता नहीं है, पढ़ता है अमल नहीं करता, पढ़ता है लेकिन जो कुरान कहना चाहता है उसको समझता नहीं है। ये कैसा है? बहुत से कारी कुरान वही थे जो कुरान पढ़ रहे थे लेकिन कुरान समझते नहीं थे। कुरान जो तकाजा कर रहा है, कुरान जो डिमांड कर रहा है, कुरान जो मुतालिबा कर रहा है, उसकी तरफ नहीं जाना है कि कुरान क्या कहता है। लिहाजा कुरान समझना ये बहुत अहम है। कुरान को समझ, अगर कुरान समझ करके हमने अमल किया होता तो हम मौलवियों की इजारादारी से आज निकल चुके होते हैं, कम अज़ कम मौलवियों की इजारादारी से निकल चुके होते हैं, और कम अज़ कम ये तय कर लिया होता कि नहीं, असल हकीकत क्या है, असल कुरान जो मकसद है कुरान का वो कहाँ है। हम ये झंझटों से निकल गए होते, हमारे ये झंझट ना होते, ये आपस में रोले ना होते, ये फसाद ना होते, एक मोहब्बतों का फ़रोग होता। आज वो दुश्मनान इस्लाम जो आज हमें मार रहे हैं, काट रहे हैं, इमाम राहिल हज़रत इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने आज से 45 बरस पहले उम्मत इस्लाम से मुखातिब होकर कहा था, ए शिया और सुन्नी, तू हाथ बांधने और खोलने के चक्कर में लड़ रहा है और वो दुश्मन है कि तुम्हारे हाथ ही काट देना चाहता है। वो ये चाहता है कि ना ये हाथ बांधने के काबिल रहें, ना हाथ छोड़ने के काबिल रहें। आज फलस्तीन के अंदर जब मारा जा रहा है तो मारने वाला ये नहीं देख रहा ये शिया है सुन्नी है देवबंदी आले हदीस, मार रहा है इस्लाम की खातिर मार रहा है, मुसलमानों का कत्लेआम हो रहा है। अगर आज भी हम नहीं समझेंगे इत्तेहाद और वहदत तो यकजहती जो इस्लाम का असल चेहरा है और इस्लाम की हक और हकीकत का जो आफाकी पैगाम है, जब तक उसको ज़िंदगी में नहीं लाएंगे हमारे अंदर तब्दीली और मुआशरा चेंज नहीं हो सकता। क्या ही अच्छा हो माहौल और मुआशरे को जन्नत बनाना सीखें। मैं कहता हूँ, मैं अक्सर जाता हूँ नमाज जनाजा, जब पढ़ना का वक्त आता है तो एक तफरीक हो जाती है, हमारा लिबास देखते ही बहुत सारे लोग निकल जाते हैं, बाज़ होता है ऐसा, लेकिन मैं एक बात करता हूँ, देखो याद रखो, वहदत और इसार ये इस्लाम का दर्स है, मोहब्बत का फरोग इस्लाम कहता है। कोई भी इस्लाम ये नहीं कहता कि अगर कोई काफिर प्यासा है तो उसे पानी मत मिलाओ, काफिर अगर भूखा है तो उसे खाना मत खिलाओ। इस्लाम कहता है अगर काफिर की जान को ख़तरा है तो मस्जिद में पनाह दो, तुम्हें घर में भी भेजने की इजाज़त नहीं। जो इस्लाम अल्लाह अपने घर के अंदर काफिर को पनाह देने का हुक्म देता है, वहां तुम किसी मुसलमान को काफिर कह के उसे इग्नोर करो, ये कितना बड़ा जुल्म है। लेकिन आइए मैं आपको कहता हूं, फरोग दीजिए मोहब्बतों को, कितना ही अच्छा हो जाए माहौल और माशरा जन्नत बन जाएगा। अगर आप इस तरह करें, खुदा ना खास्ता हमारे मकतब के यहाँ कोई फौतीदगी हो जाए, पूरा शहर और मोहल्ला दीगर मकातब फिक्र के लोग
मेरे दरवाजे पर खड़े हों और मुझे कहें मौलाना आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपके खाने हम पकाएंगे, दरियाँ हम बिछाएंगे, आपका आलम दीन जनाजा पढ़ाएगा, हम सब पीछे खड़े होंगे। हमारे दीगर मकतब के यहाँ फौतीदगी हो, हमारा मकतब उनके दरवाजे पर खड़ा हो और उन्हें कहे कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, खाने हम पकाएंगे, दरियाँ आपके लिए हम बिछाएंगे, आपका आलम दीन जनाजा पढ़ाए, हम सब पीछे खड़े होंगे। जिस दिन आपने इस माहौल को जिंदा कर दिया मुआशरे के अंदर, आपको मुआशरा यही जन्नत बन जाएगा। बस मैं आखिरी बात करूं और आपकी जहमतों को तमाम करूं। आइए सब मिलकर कुरान, वो कुरान फ़कत अगर काफ़ी होता तो पैगंबर इस्लाम जाते हुए ये न कहते, इन्नी तारिकु फीकुम मुस्तक़लैन किताबुल्लाह व इत्रति व अहले बैती मा इन तमस्सकतुम लन तज़िल्लु बादी अबदा। मैं तुम्हारे दरमियान दो ग्राम कदर चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान और एक अहले बैत, इन दोनों से तमस्सुक पैदा करो। मैं पैगंबर जमानत देता हूं कि तुम जिंदगी में कभी गुमराह नहीं हो। यह पैगंबर की जमानत है कि अगर कुरान और अहले बैत के दामन को थामोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। आज अगर यह मुआशरा गुमराह हो रहा है तो दो बातों से, या तो कुरान के दामन को छोड़ दिया या अहले बैत के दामन को छोड़ दिया। जिन्होंने कुरान को छोड़ा वो भी गुमराह, जिन्होंने अहले बैत को छोड़ा वो भी गुमराह, लेकिन जिन्होंने इन दोनों के दामन से मुतमस्सिक हो गए वो कल भी कामयाब थे, वो आज भी कामयाब रहा। इसलिए बहुत अहम है यहाँ पर मिर्ज़ा साहब अगर इजाज़त दें तो मैं हज़रत हसन ज़ैदी साहब का एक नुस्खा आपकी नज़र करके आपकी ज़हमतों को तमाम करता हूँ। अगर आप लेना चाहें वो नुस्खा तो मैं देता हूँ, आप परेशान नहीं होना है, यानी वो मौलवी नहीं हूँ जो नुस्खे का हदिया लेता। आपको ये नुस्खा नजर कर रहा हूँ, अज़र हसन ज़ैदी साहब खुदा उनके दर्जात बुलंद करे, अजीमुल मर्तबत शख्सियत थे, क्या फसीहुल लिसान खिताबत थी, दरख्त से पत्ता गिरता था तो पत्ते पे मजलिस पढ़ते थे, वो शर्फ और वो उलमा खुदा उन सब के दर्जात बुलंद करे। अज़र हसन ज़ैदी साहब ने एक खूबसूरत नुस्खा दिया है, आपकी नज़र करता हूँ। बुखारी साहब तवज्जो है, क्या मतलब? अल्लाह का नबी जब दुनिया से जा रहा था तो ये कह के जा रहा था, मेरे जाने के बाद कुछ वबाई अमराज फैल जाएंगी, कुछ जरासीम पैदा हो जाएंगे, उन वबाई अमराज और जरासीम से बचाने के लिए मैं आपको एक नुस्खा देता हूँ, लिखना है तो लिखो, नहीं लिखते तो ज़बानी सुन लो, मगर लिखवाने वालों ने न लिखवाया लेकिन देख करके गए और कहा कि भाई इन वबाई अमराज से बचने के लिए 30 तो कुरान ले लेना, तोले कुरान ले लेना, 12 या 14 तोले इत्रत ले लेना। तवज्जो है या नहीं आपकी? 30 तोले कुरान ले लेना, 12 या 14 तोले इत्रत ले लेना, दोनों को मोहब्बत की देगची में डालकर मवद्दत की हल्की हल्की आंच देते रहना, अमल साहले के चमचे से हिलाते रहना, जब दिमाग हो जाए दुरुस्त तो खुलूस के हाथों से उतार कर तवल्ला के गिलास में डालकर तबर्रा के रुमाल से छान कर दिन में 5 मरतबा 17 घूंट पी जाना, बीमार हो जाओ तो मुझे मोहम्मद न कहना। मैंने अपनी पूरी तकरीर का निचोड़ इसी नुस्खे में दे दिया। ये तो ज़रूरी नहीं है कि पढ़ूं भी मैं और समझूं भी मैं, समझना तो आपको है ना। फिर अर्ज करता हूँ, 30 तोले कुरान, 12 या 14 तोले इतरत, दोनों को मोहब्बत की देगची में डालकर मवद्दत की हल्की हल्की आँच देते रहना, अमल साहले के चमचे से हिलाते रहना, जब दिमाग दुरुस्त हो जाए तो फिर खुलूस के हाथों से उतार लेना, तवल्ला के गिलास में डाल लेना, तबर्रा के रुमाल से छान लेना और दिन में 5 मरतबा 17 घूट पी जाना, बीमार हो जाओ तो मुझे मोहम्मद न कह। यह है पैगंबर इस्लाम की जिंदगी का निचोड़ इस नुस्खे के अंदर। अगर आपने इसको फॉलो कर लिया और अपनी जिंदगी में लेकर के आए तो इस वक्त इस दुनिया में भी खुशबख्त हो जाओगे और आखिरत में भी खुशबख्त हो जाओगे। तो ये कुरान
नारा लगा था इस बुग्ज में कि इस कुरान को हम अहले बैत से जुदा करेंगे। बहुत तकलीफ हुई मुसलमान को, वो नहीं चाहता था कि कुरान और अहले बैत का दामन रहे। लिहाजा यजीद उठा, उसने कहा मैं इस कुरान को अहले बैत से जुदा करूंगा। चक्की पीसने वाली माँ का बेटा उठा, कहा यजीद तेरे सिरादे को मिट्टी में मैं ना मिलाऊं तो मुझे हुसैन इब्ने अली ना कहे। क्या था? कटा सरे हुसैन। नारा लगाया यजीद ने कि आज मैंने कुरान को अहले बैत से जुदा कर दिया। जब काटा सरे हुसैन तो नारा लगा दिया कि आज मैंने अहले बैत को कुरान से जुदा कर दिया। सिर्फ ये नहीं कहा, अपने आबाओ अजदाद को बुला रहा था, आओ मेरे दादा बाबा सब आओ, मैंने उहद का बदला लिया, खंदक का बदला लिया, मैंने हुनैन का बदला लिया, सभी बदले ले लिए और उस फिक्र का भी बदला लिया जो पैगंबर कह के गए थे कि दो ग्राम कदर चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान और एक अहले बैत, और आज मैंने उस पर भी वार कर दिया, मैंने आज कुरान को अहले बैत से जुदा कर दिया। गोया के काटा सरे हुसैन तो नारा लगा रहा था, गरीब जहरा ने भी कहा ठहर यजीद ठहर, सबर कर, हम तुझे बताते हैं कि तुमने किसको जुदा किया। कि ये सर सफर करता करता कूफा के बाजार में आया, धड़ पड़ा था करबला में और सर पड़ा है कूफा के बाजार में। 80 मील का फासला डाला है जहरा के लाल ने सर और धड़ के दरमियान, और 80 मील का फासला डालकर कूफा के बाजार में नोके सिना पर तिलावत कुरान करके हुसैन ने बताया देख यजीद आज भी कुरान अहले बैत के साथ। तुम इस कुरान को अहले बैत से जुदा नहीं कर सकते, तुम नहीं कर सकते इस कुरान को अहले बैत से जुदा। कई मकामात ऐसे आए जहां कटे सर ने तिलावत कुरान की। जब भी अहले बैत का लुटा हुआ काफिला बाजारों और दरबारों से गुजरता, तमाशाइयों का हजूम ज़ैनब कुबरा के गिर जमा होता, उनसे तवज्जो हटाने के लिए हुसैन तिलावत कुरान करते ताकि लोग ताज्जुब करें कि कटा हुआ सर तिलावत कुरान करता है। लिहाजा ये सफर करता करता शाम के रास्ते में ईसाइयों के बाग में जाकर रुका। ईसाइयों के बाग में जब यह काफिला रुका तो वहां पर इस कटे हुए सर ने तिलावत कुरान की। जैसे ही इस सर ने तिलावत कुरान की, उस बाग में एक नाबीना बच्ची किसी ईसाई की टहल रही थी, उसकी आवाज़ जैसे कानों पे पड़ी वो सहारा लेती लेती आई वहाँ जहाँ कारी तिलावत कुरान कर रहा था। कि इसने एक मरतबा अपने सर को नीचे रखा, खून शफा का कतरा जो उसकी आँख में गया उसकी बिनाई वापस आ गई, और जब बिनाई वापस आई तो उसने एक अजीब मंजर देखा। कुछ सर हैं जो नोके ने जपे बुलंद हैं, कुछ बीबियां हैं जिनके सरों पर चादरें नहीं हैं, एक कैदी है जिसके गले में तौक, हाथों में हथकड़ियां, पाँव में बेड़ियां हैं। खुदा खैर करे ये कैसा मंजर देख रही हूँ। इसकी निगाह पड़ी एक 4 साल की बच्ची पर जो ज़मीन पर बैठकर लकीरें खींच रही है। कहती है ये मेरी हमसिन महसूस होती है, मैं इससे पूछती हूँ कि तुम कौन हो। करीब आई, कहा है बीबी बता सकती हो कि तू कौन है? उसने कहा हम वो हैं कि जिन पर अल्लाह दरूद व सलाम भेजता। वो ईसाई बच्ची तड़प कर कहती है खुदा खैर करे मैंने अपने बाबा से अक्सर सुना है कि अल्लाह तो दुरूद व सलाम मदीने के सैयदों पर भेजता है, खुदा खैर करे कहीं तुम मदीने के सैयद तो नहीं हो? कहा हम मदीने के सैयद हैं। जब कहा ना हम मदीने के सैयद हैं, दौड़ती हुई गई अपने बाबा के पास, कहती है बाबा गजब हो गया है, बाबा हम लुट गए हैं, बाबा हमारी किस्मत ख़राब हो गई, बाबा अजीब मंजर देख के आ रही हूँ बाबा, मेरी पहले तो बाबा मेरी बिनाई वापस आ गई, बाबा मुझे सब कुछ नज़र आता है, हमारे बाग में बहुत बड़ा हकीम आया हुआ है, बाबा उसने मुझे शिफा दी है। अच्छा बेटा मुझे भी वहाँ ले चलो, हम उसका शुक्रिया अदा करें, कितना एहसान किया है उसने हमारे ऊपर, तुम्हारी बिनाई वापस आ गई। हाथों को जोड़ के कहती है बाबा तुम वहाँ नहीं जा सकते, तुम वहाँ नहीं जा सकते, जिसने मुझे शिफा दी है उसकी माएँ और बहनें आई हुई हैं, वो नंगे सर हैं, उनके सरों पर चादरें नहीं हैं। बाबा अभी बाप और बेटी बात ही कर रहे थे, इस बच्ची का कोई पादरी भाई सोया हुआ था, दौड़ता हुआ आया, कहने लगा बाबा गजब हो गया है, अभी अभी ख्वाब में मैंने हजरत ईसा को देखा है, उनकी नलैन उतरी हुई थी, जुल्फों में खाक थी, गिरेबान चाक था, रो रो के मुझे कह रहे हैं पादरी तू यहाँ आराम से सोया हुआ है और तेरे बाग में मुबाहले वाले मोहम्मद की बेटी जैनब आई है।
जल्दी करो, उसके लिए कोई चादरों का इंतजाम करो। बाबा मुझे ये मंजर, बाबा मुझे ये समझ नहीं आ रही, ऐसा क्या? कहा बेटा तूने सच ख्वाब देखा है, अभी अभी हमारे ख्वाब में आले मोहम्मद का लुटा हुआ काफिला आया हुआ है। बस एक मरतबा ये इकट्ठे होके आए ईसाई सैयद सज्जाद के पास, गले में ताव, खातों में हथकड़ियां, पाँव में बेड़ियां, कदमों में गिरे हुए, ऐ फरजंद रसूल खुदा हमसे बड़ी खताएं हुई, भूलें हुई, आज आप हमारे मेहमान हैं और तुम कुछ नहीं कर सकते, कुछ चादरें लाए हैं इन बीबियों के सरों पर डाल दीजिए। सैयद सज्जाद अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, सजदा इलाही अदा करते हैं, खुदाया तेरा शुक्र है किसी ने हमें चादर तो दी, मैं हर बाजार हर मोड़ मुसलमानों से चादर ही तो मांगता रहा, मगर किसी मुसलमान ने हमें चादर नहीं दी। पादरियों से कहा, पादरियों अगर ये डालने दें तो मुझे तो कोई एतराज नहीं। शिमर के पास आए सारे ईसाई, शिमर कहता है हरगिज नहीं डालने दूंगा। ईसाई कहते हैं हम भी ईसाई हैं, यहाँ खून की नदियां बह जाएंगी। जब ईसाइयों के तेवर बदले हुए इसने देखे तो इसने इजाजत दी, हर बीबी के सर पर चादर आई, इधर चादर आई, सैयद सज्जाद सजदा इलाही में गिरते, खुदाया तेरा शुक्र है मेरी माँ और बहन के सर पर चादर आई। आजादारान मजलूम है करबला, हम पागल नहीं है, हम दीवाने नहीं हैं, हम क्यों रोते हैं? हमसे ये मत कहो कि क्यों रोते हैं, रोए ना तो क्या करें। जब ये काफिला यहाँ से गुजर कर आगे गया, शिमर सैयद सज्जाद के करीब आया, ताजियाना उठा कर खड़ा हो गया, सज्जाद चादरें खुद उतारेगा या हम छीन लें? हम छीन लें। सैयद सज्जाद कहते हैं जालिम जितना जुल्म करना है मुझ पे कर, लेकिन मेरी माँ और बहन के सर पर चादर रहने दे। अच्छा सज्जाद फिर जुल्म के लिए तैयार हो जा। इसने ताजियाना उठाया, 2 साल का बाकिर सज्जाद की पुश्त पर, पता नहीं सज्जाद मौला ने किस तरह बाकिर को जमीन पर बिठाया, इस जालिम ने ताजियाना उठाया, इसने एक ताजियाना पुश्त सज्जाद पर मारा, इसने दूसरा ताजियाना, तीसरा, जब चौथा ताजियाना लगा कि इधर नाकस से सकीना की चीखें बुलंद होने लगी, कहा फुफी अम्मा कोई चादर दे न दे, सकीना चादर देती है, ओ बीबियो चादरें दे दो। सज्जाद पर लगे ताजियाने, अब मुझसे बर्दाश्त नहीं। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ السَّلَامُ عَلَى الْحُسَيْنِ وَعَلَى عَلِيِّ ابْنِ الْحُسَيْنِ وَعَلَى أَوْلَادِ الْحُسَيْنِ وَعَلَى صَحَابِ الْحُسَيْنِ وَعَلَى ذُرِّيَّةِ الْحُسَيْنِ۔ خدایا ہمارے اس پرسے کو قبول فرما، ہمارے جی فاتحہ پڑھنی ہے، پڑھنا ہے فاتحہ بر محمد وآل محمد صلوات۔ ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي